हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं स्नैपचैट ऐप में साउंड प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे। तो देखिए, फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या सी ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब देखिए, जहाँ पर सभी ऐप रहते हैं इस सेटिंग्स में आ जाएंगे। तो अब आना है नीचे और स्नैपचैट ऐप को खोजना है। तो देखिए, नीचे आएंगे तो ऐप मिल जाएगा, यहाँ पर इस पर हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद अब यहाँ परमिशंस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और अब नीचे आ जाना है। तो नीचे से थोड़ा ऊपर आएंगे तो यहाँ पर देखिए एक छोटा सा नॉट अलाउ का ऑप्शन मिलेगा। इसके नीचे जो भी परमिशन है ये सब अलाउ नहीं है, तो इन परमिशन पर क्लिक करना है और अब नीचे आना है। तो यहाँ पर देखिए 2 या 3 ऑप्शन मिलेगा। तो जो सबसे ऊपर ऑप्शन है अलाउ का, इस ऑप्शन पर क्लिक करके बैक आना है। तो देखिए इस तरह परमिशन अलाउ हो जाएगा और नॉट अलाउ के नीचे जो भी परमिशन बचा रहेगा सभी पर क्लिक करके ऊपर अलाउ पर क्लिक करके बैक आ जाना और इस तरह सब परमिशन को अलाउ कर देना। तो देखिए, हमने सभी परमिशन को अलाउ कर दिया। अब आना है बैक होम स्क्रीन पर और अब प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पर सर्च करना है स्नैपचैट। तो स्नैपचैट ऐप आ जाएगा, इस पर क्लिक करके यहाँ से चेक कर लेना। अगर यहाँ पर इसका अपडेट आया रहेगा तो इसे यहाँ से अपडेट कर लेना। देखिए, हमने अपडेट कर रखा है। तो इतना चेक करने के बाद अब बैक आना है होम स्क्रीन पर और अब अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है। तो जैसे ही इतना कर लेंगे फिर स्नैपचैट पर कोई भी वीडियो रिकॉर्ड करेंगे या स्नैप रिकॉर्ड करेंगे तो साउंड आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। जो भी प्रॉब्लम थी साउंड की वो ठीक हो जाएगी। तो इस तरह से आप सही कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।